दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सैमसंग M10 मोबाइल का एंटीना केबल किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल में लो सिग्नल का मसला हो या बिल्कुल सिग्नल आ नहीं रहे हो तो उस दौरान आपको एंटीना केबल तब्दील करना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकाल दे। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। बैक कवर को बिल्कुल उसी तरह खोलना है जिस तरह इस वीडियो में बताया गया है। उसके बाद इसके सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए, नीचे हिस्से वाले भी ऊपर हिस्से वाले भी। पेज खोलने के बाद इसका ये कवर हटा दे। अब ऊपर हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले। पेज खोलने के बाद इसका भी एक कवर हटा दे और सबसे पहले अपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद एंटीना केबल के जो जैक है ये दोनों जैक निकाल दे, मेन बोर्ड पे भी और सब बोर्ड पे भी। इसमें दो एंटीना केबल लगे होते हैं तो दोनों के जैक निकाल दे। और सब बोर्ड में चार्जिंग फ्लेक्स टिप का जैक लगा होता है तो उस जैक को निकालने के बाद और डिस्प्ले जैक निकालने के बाद इसका ये केबल जैक निकाल दे और केबल को बाहर निकाल दे। अब इसमें दूसरे नए केबल लगा ले। ये इसके एंटीना वायर है। तो दूसरों नए केबल लेने के बाद इसके जैक लगा ले। दोस्तों पहले आपने ग्रीन वाला लगाना है, उसके बाद वाइट वाला लगाना है। तो मैंने गलती से ये पहले वाइट वाला लगा लिया, इसको मैं दोबारा फिर सही करता हूँ। और इसके जैक लगा ले, मेन बोर्ड पे भी जैक लगा ले और सब बोर्ड पे भी जैक लगा ले। और इसका जो केबल है ये डिस्प्ले वाला जैक और चार्जिंग फ्लेक्स टिप वाला जैक के नीचे आना चाहिए। और मेन बोर्ड के लिए ये मेन बोर्ड में पैनल में इसके लिए मखसूस जगह बनी होती है तो बिल्कुल उसी में इसको लेके जाना है। अगर ये थोड़ा सा भी बाहर हुआ इससे तो फिर इस पर बैक कवर फिट नहीं होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये इसमें फिट नहीं हो रहा है। तो इसकी जो वाइट केबल है इसको बाहर, इसको ऊपर लगा ले और ये ग्रीन जो है ये इसके नीचे लगा ले तो फिर ये सही तरह से फिट हो जाएगा। और इसके जैक एहतियात से लगाने हैं। इसके बाद इस पर डिस्प्ले वाला जैक और चार्जिंग फ्लेक्स टिप वाला जैक लगा ले और सबसे आखिर में बैटरी कनेक्ट कर दे। और इस पर वही कवर लगा ले जो आपने इससे उतारे थे। कवर लगाने के बाद इस पर पेच लगा ले। अभी नीचे जो कवर होता है लाउड स्पीकर ड्रम वाला वो कवर इस पर लगा ले। जब ये इसी तरह से बैठ जाए तब इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर फिट कर दे। बैक कवर को बिल्कुल सीधा इस पर रख कर साइडों से थोड़ा सा जोर दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज़्यादा जोर दोगे तो इससे आपका स्क्रीन भी टूट सकता है। बैक कवर लगाने के बाद इसमें सिम ट्रे लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।